ओ यहाँ देखो कितने ढेर सारे खिलौने हैं यहाँ पर। ओ ये देखो कितना प्यारा बेबी है। चलो इसका निप्पल ले लेते हैं। ओ ये तो रोने लगा। ओ वाह बेबी तुम क्यों रो रहे हो। चलो बेबी का निप्पल वापस कर देते हैं। ओ ये देखो। ओ यहाँ पर देखो कितने अच्छा है। ओ ये क्या। ओ अंकल आंटी ये देखो तुम्हारा बेबी बहुत अच्छा है। ये बहुत अच्छा है, बहुत खेलता है। ओ ये क्या, ये तो इसके पास एग एग है। ओ ये देखो एग के अंदर बच्चा है एक। वाह कितना प्यारा बच्चा है। ओ ये तो निकलने वाला है। ओ नो यहाँ पर देखो ये तो छिपकली है। ओ नो ये तो बेबी को खा जाएगी। ओ ये देखो इसकी बहन। चलो तुम अपने भाई को बचाओ चल के। चलो इसको मारो मारो इसको मारो, ये बहुत गंदा है। मारो इसे मारो मारो मारो। ये तुम्हारे भाई को खाने आया है। ओ ये देखो कितना प्यारा है। ओ इसे फेंक देते हैं यहाँ से। हटो हटाओ इसको यहाँ से, बहुत गंदा है ये। ओ ये देखो यहाँ तो डॉगी है। ओ डॉगी तुम हमें चल के दिखाओ। ओ ये देखो डॉगी चल रहा है, कितना प्यारा बेबी है। ओ ये देखो डॉगी कहाँ जा रहा है। चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं। ओ यहाँ देखो एलिफेंट। वाह कितने प्यारे हैं एलिफेंट। चलो इनको चलाते हैं। ओ ये देखो अपने घर को जा रहे हैं एलिफेंट। वाह चलो इसको भी। ओ ये देखो ये भी जा रहा है अपने घर को। वाह दोनों अपने घर को जाएंगे। चलो जाओ जाओ तुम अपने घर को जाओ। ये देखो जा रहे हैं दोनों। बाय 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 बाय। ओ ये देखो ऑटो रिक्शा। वाह ये देखो पटरियों के बीच में फंस गया है। चलो इसको यहाँ रख देते हैं। ओ ये क्या। ओ बंदर मामा, चलो बंदर मामा अपना कर्तव्य दिखाओ। ये देखो ओ ये तो फंस गया, पटरियों में फंस गया। ओ बंदर मामा तुम कैसे फंस जाते हो, चलो फिर से दिखाओ अपना कर्तव्य। ओ ये तो जा ही नहीं पा रहा। ओ ये देखो डक। ओ वाह कितनी प्यारी डक है। ओ ये देखो ये तो डांस कर रही है। ओ वाह डक देखो कितना बढ़िया डांस करती है। ओ यहाँ पर देखो कितनी बड़ी ट्रेन है। ओ वाह ओ यहाँ तो एक डॉगी भी है। चलो डॉगी तुम अपने घर को जाओ। ये देखो डॉगी अपने घर को जा रहा है। वाह ओ ट्रेन देखो चालू हो गई। ओ ये तो फंस गई, चलो इसकी हेल्प कर देते हैं। ओ ये तो पलट गई। ओ नो कैसे पलट गई ट्रेन। चलो गिरा ही देते हैं इसको। ओ ये देखो डॉगी पटरी नहीं पार कर पा रहा है। चलो इसको यहीं पे खड़ा कर देते हैं। वाह ओ ये देखो थैनोस तुम बहुत गुस्से में हो। ओ ये देखो कितना प्यारा है ये। ओ ये देखो ये तो हल्क है। ओ हल्क तुम यहाँ क्या कर रहे हो। ओ ये क्या, यहाँ पर देखो बच्चों के खेलने के सामान है। ये देखो राइनासोरस। चलो राइनासोरस तुम यहाँ से जाओ। राइनासोरस अपने घर को जा रहा है। बाय राइनासोरस बाय। वाह ओ ये तो पटरियों में फंसा जा रहा है बार बार। चलो इसको यहाँ भेज देते हैं। ओ ये देखो कितने रंग बिरंगे टॉय हैं। ये देखो ये क्या है। ये देखो ग्रीन है, ये रेड कलर का है, ये येलो कलर का है। वाह ओ ये देखो ये कौन सा किला है। ओ ये तो सन है। वाह कितना प्यारा सन है। चलो इसको यहाँ रख देते हैं। वाह ओ ये देखो बेंजो। वाह ओहो ओहो वाह कितना मजा आ रहा है इसको बजाने में, कितना प्यारा है ये। ओ वाह ओ ये कौन है। ओ चलो इसको चलाते हैं। ये देखो ओ ये देखो ये तो डांस कर रहा है। ओ ये वाह ओ ये क्या है। ये तो मेट्रो है, चलो इसको भी चलाते हैं। ओ ये देखो वाह मेट्रो चल रही है, कितनी प्यारी मेट्रो है। वाह कहाँ जा रही है मेट्रो। ये देखो मेट्रो अपने घर को जाएगी। ओ ये देखो कितना प्यारा हेलीकॉप्टर है। चलो इसको भी चलाते हैं, इस हेलीकॉप्टर को उड़ाएंगे। ओ बूम बूम ये वाह कितना अमेजिंग हेलीकॉप्टर है। वाह ओ ये देखो कहाँ जा रहा है। ओ इसमें तो रैबिट है। वाह कितना प्यारा रैबिट है। ये देखो ये अपने कान हिला रहा। ओ ये तो उछल भी रहा है। वाह कितना बढ़िया है। ओ ये क्या है। ओ डोरेमोन। वाह ये देखो डोरेमोन। ओहो ओहो ये देखो डांस कर रहा डोरेमोन। वाह कितना बढ़िया है।